बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। आज की हमारी ये मोटरसाइकिल मैकेनिकल कोर्स की 4th क्लास है, जिसमें हम आपको चैन के बारे में बताएंगे। चैन को सही तरीके से कैसे एडजस्ट करना चाहिए, चैन को सही तरीके से लुब्रिकेट कैसे करना चाहिए, चैन का लिंक कैसे निकालना चाहिए, चैन अगर आवाज़ बार बार करे तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है। इन सारी प्रॉब्लम्स का सल्यूशन आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि जब आप बाइक को चलाते हैं तो बैक एरिए से टक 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 की आवाज़ आती है। ये आवाज़ इस बात का इंडिकेशन है कि चैन जो है वो टूटने वाली है। पहले तो मैं आपको आवाज़ चेक करवाता हूँ, फिर आपको मैं बताता हूँ कि ये आवाज़ किस चीज़ की है। और यहाँ से अगर चैन एडजस्ट करके एडजस्ट ख़त्म हो जाए, यानी अब चैन ढीला हो गया और एडजस्ट करने की गुंजाइश भी नहीं है, तो फिर क्या करना चाहिए। ये आवाज़ आपने सुनी, ये आवाज़ अमूमन दो चीज़ों की होती है। एक चैन का लॉक जब ख़राब हो जाए, दूसरा फ्रंट स्प्रॉकेट जब ख़राब हो जाए। इन दोनों में से एक चीज़ की आवाज़ होती है, वो हम चेक करके आपको बता देते हैं आपके सामने कि किस चीज़ की आवाज़ है। उसके लिए हमें चैन कवर खोलना पड़ेगा। 10 नंबर के टी रॉड की मदद से दो चैन कवर के बोल्ट जो हैं दोनों को आपने खोल लेना है। अब आप चेक करें, एक तो चैन बहुत ज़्यादा लूज़ है और दूसरा खुश्क चल रहा है, जो कि नहीं चलना चाहिए। जब चैन खुश्क चलेगा स्प्रॉकेट भी डैमेज हो जाएंगी, चैन का लॉक भी ख़राब हो जाएगा, चैन भी ख़राब हो जाएगा। बेहतर है कि चैन को हर 100 से 150 किलोमीटर के बाद लुब्रिकेट करवाएं। अगर एडजस्ट होने वाला है तो ज़रूर एडजस्ट करवाएं। अब यहाँ पे देखें, चैन जितना ज़्यादा ये लूज़ है और यहाँ पे एडजस्ट के जो मार्क हैं वो बिल्कुल आखिर पे आ चुके हैं, एंड पे हैं, ठीक है। इसका ये मतलब है कि चैन का लिंक निकलने वाला है। बिल्कुल सही से वेरिफिकेशन करने के लिए हमें क्या करना होगा कि वाकई ही चैन का लिंक निकलने वाला है या नहीं निकलने वाला, वो भी आपको बताएंगे। उसके लिए हमें एक्सल का नट ढीला करना पड़ेगा। 17 नंबर की चाबी से एक्सल के नट को हमने लूज़ कर लिया। अभी हमने चैन की बैक साइड पे दो नट लगे हुए हैं, एक को 12 नंबर की चाबी लगेगी और एक को 10 नंबर की चाबी लगेगी। इन दोनों को लूज़ कर लेना है। अब हमने क्या करना है कि बैक व्हील पे रबड़ के हथौड़े से हल्की हल्की पंचिंग करनी है। चैन जो है वो बिल्कुल लूज़ हो जाएगा, एडजस्ट जो है वो आगे की तरफ आ जाएगी। अब हमने चैन के लॉक को निकालना है। ग्लास की मदद से चैन का लॉक इजीली निकाल सकते हैं और चैन के लॉक को यहाँ पे चेक कर लेना है। इस लिंक के अंदर अगर फ्री प्ले ज़्यादा हो, चैन का लॉक लिंक के अंदर बहुत ज़्यादा लूज़ होगा तो टक टक की आवाज़ ज़रूर आएगी। इसका चैन का लॉक हमने निकाल लिया। अब हमने क्या करना है, चेक करना है कि आप वाकई ही चैन का लिंक निकलने वाला है या नहीं निकलने वाला। यहाँ पे देखें आप, यहाँ पे अगर हम एक चैन का लिंक निकाल दें, सिर्फ एक वाला, इसको आना यहाँ पे चाहिए स्प्रॉकेट को, लेकिन यहाँ पे नहीं आ रहा, ये यहाँ पे आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमारा चैन का लॉक फिट नहीं होगा, ठीक है। ये वाला लिंक यहाँ से एक मुकम्मल लिंक होता है, जो एक ये और एक ये दो हिस्से मिला के एक लिंक बनता है। यहाँ से ये वाली पिन निकालेंगे तो एक लिंक निकलेगा, जबकि हमारी जो एडजस्टमेंट है स्प्रॉकेट के हिसाब से वो इस लिंक के बराबर आ रही है, यानी यहाँ पे चैन का लिंक नहीं निकलने वाला। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से इस एडजस्ट को मज़ीद लूज़ करके भी चेक कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं एडजस्ट मज़ीद आगे गई है। अब हम चेक करते हैं लिंक निकल सकता है या नहीं। अब यहाँ पे आप देखें, ये वाला अगर हम अब लिंक निकाल दें तो लॉक भी आसानी से फिट हो जाएगा और चैन भी लूज़ है, यहाँ पे चैन भी सही प्रॉपर से एडजस्ट हो जाएगी, यानी चैन का लिंक जो है वो निकलने वाला है। ऐसे आप वेरिफिकेशन कर सकते हैं। अगर बग़ैर वेरिफिकेशन किए आप चैन का लिंक निकाल देंगे तो चैन छोटा हो जाएगा, बाद में आपको 2 लॉक लगाने पड़ेंगे, जो कि ठीक नहीं है। अभी चैन का लिंक निकालने के लिए एक स्पेशल पुलर होता है जो कि आपके पास होना ज़रूरी है अगर आपने चैन का लिंक निकालना है। इस पुलर की मदद से आप आसानी से चैन का लिंक निकाल सकते हैं।
अब चैन के लिंक निकालने के लिए मैंने आपको पहले बताया, एक ये वाली पिन लगी हुई है और एक ये वाली पिन लगी हुई है। इस पिन को नहीं निकालना, इस पिन को निकालना है आपने, एक लिंक निकलेगा। और इस बैक साइड से आपने पुलर को घुमाना है। लिंक जो है आसानी से निकल जाएगा। अब ये एक लिंक जो है वो निकल चुका है, ठीक है। चूँकि इसका लॉक ख़राब था, हम लॉक जो है वो क्रॉनलिफान कंपनी का फ़िट कर रहे हैं। क्वालिटी भी अच्छी होती है और कीमत भी मुनासिब होती है। क्रॉनलिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप क्राउन ई शॉप से भी परचेज़ कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको 15% डिस्काउंट चाहिए तो डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR15 ऑफ, तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनलिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। 70 सीसी बाइक के चैन के लॉक का नंबर जो है वो 420 होता है। अब लॉक को हम ऐसे फ़िट कर देंगे, इसकी पत्ती और इसका जो लॉक है उसको फ़िक्स कर देंगे। यहाँ तक जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमने चैन को लुब्रिकेट करना है और इसको बिल्कुल सही लाइनमेंट रख के एडजस्ट करना है। चैन को लुब्रिकेट करने के लिए ग्रीस का यूज़ नहीं करना, आपने ऑयल लगाना है। आप गेयर ऑयल 80-90 भी लगा सकते हैं, या फिर वो अवेलेबल ना हो तो इंजन ऑयल भी लगा सकते हैं। लुब्रिकेट करने के लिए आपने चैन को सेंटर से भी लुब्रिकेट करना है, इस साइड से भी और उस साइड से भी, दोनों साइडों से। और कोशिश करें जब भी आप चैन को लुब्रिकेट करें, चैन को नया ऑयल लगाएं। चैन लुब्रिकेट हो चुका है। अब हमने चैन की एडजस्टमेंट करनी है। चिमटे के ऊपर और चैन एडजस्टर के ऊपर ये मार्क हैं, इन मार्क के हिसाब से इस साइड पे जिस नंबर पे हो तो दूसरी साइड पे भी उसी नंबर पे हो, तो चैन की लाइनमेंट बिल्कुल ठीक होगी। और इधर से चैन बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे आप हदायत पढ़ें तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है चैन के अंदर फ्री प्ले जो है वो 25 mm से 1 इंच तक होनी चाहिए, या फिर सेट की गरारी सेट की कंडीशन के हिसाब से भी आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अब चैन के अंदर आप फ्री प्ले भी देख कर सकते हैं, लेकिन एक इसमें फॉल्ट भी है। चैन बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हो रहा है। अगर बहुत ज़्यादा अरसा आप चैन को खुश्क चलाएंगे तो ये फॉल्ट जो है वो आ जाते हैं। अब इस साइड से हमने एडजस्टमेंट चेक करनी है। दूसरे नंबर से थोड़ा सा आगे है चैन का एडजस्टर। और इधर की भी बात करें तो सेम टू सेम दूसरे नंबर से थोड़ा सा आगे है, यानी चैन की लाइनमेंट जो है वो बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। और इधर से भी चैन जो है कहीं से भी ज़्यादा टाइट नहीं है। अगर कहीं से भी चैन ज़्यादा टाइट होगा तो प्रॉब्लम होगी। जहाँ से चैन आपको ज़्यादा टाइट नज़र आए वहाँ से आप चैन को लूज़ कर दें तो वो बेहतर है। अगर आप चैन को टाइट ही रहने देंगे तो जब आप बाइक चलाएंगे तो बैक साइड से प्रॉब्लम होगी और चैन ज़्यादा टाइट होने की वजह से टूट भी सकता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात इस वीडियो की, जब भी चैन का लिंक निकालें किसी भी बाइक का, ब्रेक जो है वो ऑटोमेटिकली लूज़ हो जाती है। आप देख सकते हैं ब्रेक बहुत ज़्यादा नीचे जाए काम कर रही है। अगर आप चैन का लिंक निकाल के चैन को एडजस्ट करके कस्टमर को ऐसे दे देंगे, पहले ब्रेक यहाँ पे लगती थी, जब चैन का लिंक निकालेंगे तो और ज़्यादा नीचे जाके लगेगी, तो कस्टमर को पता नहीं होता। कस्टमर उसी हिसाब से ब्रेक प्रेस करता है, और अगर एमरजेंसी हो कहीं पे ब्रेक लगाने के लिए तो फिर उसकी उस हिसाब से ब्रेक प्रेस करने की वजह से बाइक कहीं पे लग भी सकती है, खुदा ना खास्ता। तो ब्रेक की एडजस्टमेंट आपने ज़रूर करनी है। अब आप देखें हमें कितना ब्रेक को टाइट करना पड़ा है। अब हमने व्हील को घुमाना है और ब्रेक प्रेस करनी है। उसके बाद हमने एक्सल टाइट कर देना है। करने के बाद हमने एक बार चैन को चेक कर लेना है, और फिर चैन कवर लगाने से पहले हम एक बार बाइक को स्टार्ट करके गियर लगा के भी चेक कर लेते हैं क्या टक टक की आवाज़ अभी भी आ रही है या नहीं आ रही। अभी आपने देखा कि आवाज़ जो है वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। चैन के लॉक की वजह से ही आवाज़ आ रही थी। अगर चैन का लॉक
डालने के बावजूद आवाज़ ठीक ना हो तो फिर आपने फ्रंट स्प्रॉकेट की साइड तब्दील कर देनी है या फ्रंट स्प्रॉकेट तब्दील कर देनी है, आवाज़ ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। अभी चैन कवर को अंदर से साफ़ करने के बाद हमने फिट कर देना है। तो इस तरह आप अपनी बाइक की चैन को ख़ुद एडजस्ट कर सकते हैं, ख़ुद चैन का लिंक निकाल सकते हैं, ख़ुद उसकी आवाज़ को ठीक कर सकते हैं। यही प्रोसेस है, इसके अलावा कोई और प्रोसेस नहीं है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता है इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।